कहते हैं माँ कभी जाती नहीं, वो बस रूप बदल लेती है। एक बच्चा हर रात माँ से कहता, माँ मुझे बहुत डर लगता है, तुम मेरे पास ही बैठो। माँ मुस्कुराकर कहती, मैं हमेशा तेरे पास हूँ बेटा, चाहे तू देख पाए या नहीं। वक्त गुजरा, वही बच्चा बड़ा होकर शहर चला गया। एक दिन खबर आई, माँ अब इस दुनिया में नहीं रही। वो भागा भागा गाँव पहुँचा। माँ का कमरा खाली देखकर रो पड़ा। तकिए के नीचे एक चिट्ठी मिली, उसमें कुछ ऐसा लिखा था जिसे सुनकर आप भी रो पड़ोगे। लेकिन उसे सुनने से पहले सेलिब्रिटी को तो मिलियंस में लाइक मिलते हैं, लेकिन माँ के लिए कोई लाइक सब्सक्राइब नहीं करता। एक बार अपनी माँ के लिए भी लाइक सब्सक्राइब कर दो। और आप सबके लिए एक प्यारा सा चैलेंज, आंख बंद करके कमेंट में माँ लिखो। देखते हैं कौन इस चैलेंज को पूरा कर पाता है। चिट्ठी में लिखा था, बेटा जब भी डर लगे याद रखना तेरी माँ आज भी तेरे पास है।